राज्य में 16 तारिख जाए ना बड़ वर्षा। तो चलो देखा संपूर्ण अपडेट कौन रही सृष्टि होता लघुचाप क्षेत्र आज संध्या सुधा उत्तर प्रदेश सामारम निकट में रही ओडिशा वर्षा कमी जाइए। आसंता सप्ताह पर्यंत बंगोपसागर कौन नुआ सिस्टम सृष्टि होकर संकेत मिलूना। ओडिशा उपर एवं मौसुमी सक्रिय रही आसंता 5 दिन मध्य राज्य में विशेष वर्षार संभावना नहीं। भद्रक सुवर्णपुर जिला को संजोग कर सरल रेखा उत्तर में प्राय 40 ରୁ 45 मिलीमीटर वर्षा और दक्षिण में 20 ରୁ 30 मिलीमीटर वर्षा होगार संभावना नहीं। दक्षिण में यह वर्षा विक्षिप्त हो केतक स्थान में सुखिला विशेष वर्षा नथिबारु अणजलसेचित जमी में पानी असुविधा हो पारे बोली पाणीपाग विशेषज्ञ प्रोफेसर सुरेंद्रनाथ पशुपालक पूर्वानुमान करिसेंते। तो चलो देखिए परवर्ती अपडेट कौन रही ओडिशा को आलू छाड़ब ना पश्चिमबंग ट्रक को गड़े गड़े धरुची पुलिस। तो चलो देखी ना संपूर्ण अपडेट गुड़िक कौन रही आलू को गड़े गड़े धरला पश्चिमबंग पुलिस। पश्चिमबंग चरारे ओडिशा आसुवा आलू बोझे ट्रक को गड़े गड़े धरी पश्चिमबंग पुलिस। ओडिशा सीमार पशिया पूर्व आलू धरुची पुलिस। काली भोर में यह घटना घटी गोमुंडा बालिम रास्ता दे ओडिशा को आलू आसुवा खबर पाई पश्चिमबंग पुलिस ट्रक को गड़े गड़े धरिथिला। द्रुतगति में आसुवा फल आलू गाड़ी ओडिशा भितर को प्रवेश कर 500 मीटर कल्याणपुर निकट में रास्ता पार्श्व भारसाम्य हराई फसी जाइथिला। पश्चिमबंग पुलिस गाड़ी को जबत करने सह गाड़ी में सबू आलू ओह्लाई पुणी पश्चिमबंग को फेराई नहीं। एपटे ओडिशा मुंडबिंधार कारण पलटि आलू मार्केट में 60 टंकार बिक्री होउछि अत्यावश्यक परिबा। गोटेपटे जगन मंत्री कहते दर कमिलानी हेले ग्राहक किणवा बेले केजी 60 टंकार किणुचंते। एहारी भितरे काली भुवनेश्वर आईगणिया कुबेरपुर आलू गति में पहुंची आलू काली सकाळु 5 ट्रक आलू पश्चिमबंग आसी पहुंची जाइए। व्यवसायी कहवा कथा प्राय 4 दिन हेब आलू गाड़ी आसी नथिला काली पश्चिमबंग 5टी गाड़ी आसी पहुंची जाइए। तो चलो देखिए परवर्ती अपडेट कौन रही पुरुष हॉकी रे ब्रोंज जीतिला भारत टोकियो रे भी रचिथिला इतिहास। तो चलो देखना संपूर्ण अपडेट कौन रही पेरिस ओलंपिक्स रे भारत को मिली आउ एक पदक। पुरुष हॉकी इवेंट रे ब्रोंज पदक जीतिला भारत। ब्रोंज पदक मैच रे स्पेन को 2-1 गोल रे हराइला भारत। पूर्व टोकियो ओलंपिक्स 2020 रे भी ब्रोंज पदक पाइथिला। यह मिसाई 4 रे पहुंचला भारत पदक संख्या। बर्तमान सुधा 4टी जाक ब्रोंज पदक पाई भारत। मैच आरंभ आक्रामक अंदाज रे खेलिथिला टीम इंडिया। तेज प्रथम क्वार्टर रे पेनाल्टी कॉर्नर रो फायदा उठाइथिला स्पेन। प्रथम क्वार्टर शेष होगा पूर्व टीम को एक गोल दे आगुआ रही। यह सत्वे भारतर तार रणनीति में कौन परिवर्तन करनथिला। द्वितीय क्वार्टर शेष होगा पूर्व कैप्टेन हरमनप्रीत सिंह स्पेन को गोल दे स्कोर बराबर करथिले। यापर मैच रे भारत डिफेंस मजबूत नजर आसीथिला। एही ऐतिहासिक विजयी को नहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ट्वीट करी टीम इंडिया को शुभेच्छा दैछंती। से एक्स रे लिखिछंती एभली एक सफलता भविष्य पीढ़ी पई स्मरणीय होई रही परिबो। सेपटे मुख्यमंत्री मोहन माझी टीम इंडिया को शुभेच्छा जणाइछंती। से कहते ओलंपिक्स पुरुष हॉकी रे स्पेन को 2-1 गोल रे परास्त करी ब्रोंज पदक हासिल करिथिबारु भारतीय हॉकी दल को अनेक अनेक शुभेच्छा और शुभकामना। यह विजय कोटी कोटी भारतीयों गर्व और गौरव विषय होई रहिबो। तो चलो देखिए परवर्ती अपडेट कौन रही राशन कार्ड रो नुआ नियम यही जिनस कटिजिव राशन कार्ड देखंतु संपूर्ण खबर। तो चलो देखना संपूर्ण खबर टी कौन रही राशन कार्ड पर किसी निर्दिष्ट काम कराई नेबाकू सरकार पक्षर स्वतंत्र भाव गाइडलाइन जारी कर किसी जरूरीकालीन काम सारी दिंतु नचेत आपंकर नाम भी राशन कार्ड रू कटि जाइपे। राशन कार्ड धारक तुरंत ई-केवाईसी कराइबा पड़ो जहाँकि जून 21 तारिख आरंभ हो सारी। राशन कार्ड रे पंजीकृत समय सदस्यों ई-केवाईसी बाध्यतामूलक अटे जहाँफल अयोग्य मूलाधिकारी मानक चिन्हट कर बाड़ दिया समस्त राशन कार्ड धारी ई-केवाईसी करने बाध्यतामूलक जदि ई-केवाईसी करा न जाए ताले राशन कार्ड नाम काटि दिया। हिताधिकारी को एथि ध्यान देवा सहित तुरंत ई-केवाईसी करने पड़ो और सरकार परामर्श देइछंती। राशन कार्ड ई-केवाईसी करने बाध्यतामूलक कारण होउछि जो माने राशन कार्ड सुविधा योग्य नुहंती किंबा जो माने एकरू अधिक राशन कार्ड अच्छी किंबा जीवित नहांती तथापि तांको नाम राशन कार्ड जारी रही चिन्हट करा जाय परिबो एवं एही केवाईसी करने कष्ट साध्य यहाँ आप जनसेवा केन्द्र को जाई खूब सहजरे करेंगे। जो मैंने एपर्यंत ई-केवाईसी करना सामान्य निकटस्थ जनसेवा केन्द्र को जाई तुरंत ई-केवाईसी को संपूर्ण करनी। तो चलो देखिए परवर्ती अपडेट कौन रही सरकार करले बड़ घोषणा राज्य में खूब शीघ्र मिलवाक जाउछि मागणा बिजुली। देखंतु संपूर्ण खबर टी कौन रही तो जो मैंने 300 यूनिट पर्यंत मागणा बिजुली चाहूँगी से घरे सोलार पैनल लगाइबाकू पड़िबो। तेबे एथिरे अधिक बिजुली उत्पादन हेले आपण सरकार को बिजुली बिक्री करिपारिबे। पीएम सूर्यघर योजना केंद्र कैबिनेट रे 75,021 कोटी टंका व्यय 1 कोटी घर छात उपर सौरशक्ति पैनल स्थापित करने पीएम सूर्यघर योजना को मंजूर दि जाइए। यह योजना जरिए 1 कोटी घर को 300 यूनिट पर्यंत मागणा बिजुली मिलवा सहित वार्षिक 15,000 टंका पर्यंत संचय करेंगे।
13 फेब्रुआरी प्रधानमंत्री यह योजना लॉन्च करथिले। एथिरे प्रति परिवार लगी 2 किलोवाट पर्यंत रूफटॉप सोलार प्लांट रो खर्च 1,45,000 टंका रहिबो। तेबे सरकार एथिरे 78,000 टंकार सब्सिडी देबे। एहाकु नै नेशनल पोर्टाल लॉन्च करा दैछि और घर मालिक एहा उपरे भेंडर चयन करि परिबे। एथिपई सहज किस्ती रे बैंक रो लोन मध्ये मिल परिबो। पीएम सूर्य घर योजना जरिया रे प्रति ग्राम रे मॉडल सोलार भैलेज निर्माण कराजिबो बोली भारत सरकार पक्षरु कहा जायछि। तो चलन देखिया परवर्ती अपडेट कौन रही। मध्याह्न भोजन झिटिपिटी स्कूल पिलांको सह जीवनर खेल। तो चलन देखा संपूर्ण अपडेट टी कौन रही। सूचनार प्रकाश जे काली मध्याह्न भोजन में प्राय 300 रु अधिक पिलांको भात डाली खाइबा दिया जायतिला। खाद्यर झिटिपिटी पड़िथिबा देखि विद्यालय मध्याह्न भोजन बंटन करिया बंद कर दिया जायतिला। मध्याह्न भोजन खाइबार किछ समय पर केते जण पिलांको पेट काटिबा सह छात्र जंत्रणा अनुभव होइतिला। सेमाने बांती करिया सहित असुस्थ होई पड़िथिले। स्कूल शिक्षक शिक्षयित्री और कमिटी मेंबर माने 5टी एम्बुलेंस जोगे सेमानकु सोर डाक्तरखाना रे भर्ती कराइथिले। तेबे खबर पाई सोर विधायक माधव धड़ा हॉस्पिटल पहुंची पिलांको कथा बुझिथिले। छोट छोट पिलांको जीवनु नै खेल खेलुथुवा कर्मचारी और अधिकारीଙ୍କ उपरे बसिसंती ग्रामवासी और पीड़ित छात्रछात्रीଙ୍କ परिवार। एही घटना नै स्थानीय अंचल रे उत्तेजना प्रकाश पाइछि। एही घटना बालेश्वर जिला सोर ब्लॉक रो सिरापुर उदय नारायण नोडाल स्कूल रे घटिछि। चलन देखिया परवर्ती अपडेट कोन रहिछि। गेल चाकरी करिवार संपूर्ण सुजोग जानतु केमिति करिवे आवेदन। चलन देखिनबा संपूर्ण अपडेट टी कोन रहिछि। आवेदन तारीख आज आरंभ हेउछि। शेष तारीख 7 सेप्टेम्बर रही। आवेदन करिवार योग्यता पदवी मुताबक अलग अलग रही। इच्छुक प्रार्थी संबंधी विषय में कौन मान्यतार यूनिवर्सिटी बीई किंबा बीटेक एवं ग्रेजुएशन करिथिबा जरूरी। प्रार्थी बयस 21 ରୁ 40 वर्ष मध्य हेबा जरूरी। प्रार्थी चयन नहीं पर्यायर परीक्षा आधार में हेबो। प्रथम कंप्यूटर परीक्षा, ट्रेड टेस्ट, स्किल टेस्ट, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट एवं ट्रांसलेशन टेस्ट आधार में हेबो। आगामी पर्यायर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एवं मेडिकल परीक्षा मध्य निया जिवो। केवल ऑनलाइन आवेदन करें। आवेदन करने ऑफिशियल वेबसाइट को जावाक पड़ो। गेल इंडिया रे नॉन एग्जीक्यूटिव भाव में 391 योग्य पदवी भर्ती पर आवेदन ग्रहण चली। केमिकल, सिविल, मेकानिकल, इलेक्ट्रिकल, इंस्ट्रुमेंटेशन, बॉयल ऑपरेशन एवं अन्य पदवी भर्ती हे। तो सारा दिन यहपरी पछे गुरुत्वपूर्ण खबर जानापी आम चैनल को सब्सक्राइब कर रखुँ। वीडियो गोटे लाइक कर दिंतु। धन्यवाद।